जिंदगी। हेलो गाइस, इस सूरज भाई की नई वीडियो आई दोस्तों, लाइक शेयर करें तो इस वीडियो में बहुत मजा आएगा। देखिए दोस्तों, सूरज भाई के साथ में जिनकी रास्ता भाग जाती है। देखिए दोस्तों, लाइक शेयर करें तो इस वीडियो में मजा आएगा। अबे साले, तूने अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई, बिल्ली रास्ता काट दी थी। अगर स्कूटी नहीं मोड़ते और हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो